ठीक है ठीक है, डायन पिशाच को छोड़, कुछ और बातें करते हैं। क्या बात करे चंपक? भट्टे के भूत की बात करे? नहीं। याद है चंपक, अपने गांव में ईंटों का एक बंद भट्टा था। नहीं याद। लोग कहते थे उसमें भूत रहता था। भट्टे के पास से कोई भी गुजरता था तो सबसे पहले उसको हवा की आवाज सुनाई देती थी। अंदर से लकड़ियों की आवाज आती थी और फिर भूत की आवाज। क्या कर रहा तू मुझे हिम्मत देने आया कि मुझे डराने आया है? अरे चंपक, मैं तुझे हिम्मत देने आया हूँ। अरे ऐसे देता है कोई हिम्मत? मेरे घर में जेठा नहीं है, बहू नहीं है, टप्पू नहीं है, और तू है कि भूत पिशाच डायन सब लेकर शुरू हो गया। अरे दोस्त डूब रहा हो तो हाथ देते, लात नहीं मारते। अरे चंपक, कैसी बात कर रहा है? मैं तुझे बचाने के लिए आया हूँ। अरे ऐसे बचाता है कोई कांति? कब से डरा रहा है तू? तू चला जाएगा फिर मैं क्या करूंगा? तू एक काम कर कांति, तू भाई आज रात यहीं रुक जा। देख, मैं रात को रुक तो नहीं पाऊंगा, मुझे जाना पड़ेगा। अरे लेकिन तू चिंता मत कर चंपक, मैं तुझे बुरी शक्तियां भगाने का सटीक उपाय दे के जाऊंगा। क्या क्या उपाय? बोल बोल बोल। बताता हूँ। याद है चंपक तुझे अपने गांव की वो 104 साल की सायानी मौसी जो सबको भूत भगाने का फॉर्मूला बताती थी? कौन सा? धतूरे का पौधा। धतूरे का पौधा? हाँ, धतूरे का पौधा के साथ लौंग और कपूर का धूप लोबान के साथ। उससे क्या होगा? अरे क्या होगा क्या चंपक, उससे बुरी शक्तियां घर से दूर भाग जाएगी। है? हाँ, तू धतूरे का पौधा लेकर आ और रात को लौंग और कपूर का धूप लोबान के साथ कर दे। फिर देख, भूत पिशाच डायन सब दुम दबाकर भाग जाएंगे। पक्का? अरे एकदम पक्का। इससे अच्छा कोई इलाज ही नहीं है। हौसला रख, अब तो रात को डरेगा नहीं ना? नहीं डरूंगा। शाबाश चंपक, शाबाश, बचाव का शेर है तू। अब वो बुरी शक्तियां तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अब कुछ नहीं बिगाड़ सकती मेरा। कांति, थैंक यू, ये उपाय बताने के लिए थैंक यू। अब मैं नहीं डरूंगा। Game over. अरे अब्दुल, क्या सुन रहा हूँ मैं? अंजलि का फोन आया था। चाचा जी क्या हुआ क्या? क्या बताऊं मेहता साहब, चाचा जी बहुत डरे हुए हैं। अच्छा? आज पोपट भाई चाचा जी के साथ में रुकने वाले हैं। जब तक वो प्रेस से आएंगे तब तक मैं रुकने वाला हूँ। अभी मैं चाचा जी के पास ही जा रहा हूँ। अब्दुल, मैं भी तेरे साथ चलता हूँ, चाचा जी से बात करते हैं, देखते हैं क्या माजरा है। हाँ, ये मैं रख के आता हूँ, एक सेकंड। जी जी जी। आइए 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 मेहता साहब। चाचा जी, धुआं! चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, अरे इतना धुआं! चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, अरे चाचा जी आप क्या कर रहे हैं? बेटा साहब, मैं अब्दुल। अच्छा तुम हो? हाँ। ये चाचा जी कहाँ है यार? क्या मालूम। इतना धुआं, तो कमरे में देखता हूँ जरा। चाचा जी, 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 मिला? नहीं है, नहीं है? नहीं। अरे कहीं वो अपने कमरे में तो नहीं है? चलो चलो देखते। हाँ। आइए। चाचा जी,
पूछा हुआ तू आ गया मैं तो हाँ चाचा जी, हाँ मैं आ गया। आने में इतनी देर क्यों कर दी तूने? चाचा जी ऑफिस में बहुत काम था चाचा जी, लेकिन ये सब क्या है चाचा जी, इतना धुआं और ये आप ये पौधा लेके क्या घूम रहे, क्या कर रहे हैं चाचा जी? अरे ये मैं तो ये ऐसा वैसा पौधा नहीं है, ये धतूरे का पौधा है। धतूरे का पौधा? हाँ, ये भूत प्रेत से हमारी रक्षा करता है। भूत प्रेत? और चाचा जी पूरे घर में धुआं धुआं क्यों हो रहा है? वो मैंने लौंग और कपूर को जलाकर साथ में लोबान किया। लेकिन क्यों? इससे बुरी शक्तियां घर से दूर रहती। चाचा जी ये धतूरे का पौधा और ये कपूर और लौंग का लोबान, ये सब क्या कर रहे हैं आप चाचा जी? देख मैं तो पूरी सोसाइटी में कोई भी मेरी बात पर यकीन नहीं कर रहा है, लेकिन मुझे पता है पूरी सोसाइटी में एक तू ही समझदार है। तू मेरी बात जरूर समझेगा। हाँ चाचा जी मैं समझने की कोशिश करता हूँ ना। बताएं आप। मैं तो मुझे लग रहा है कि हमारी सोसाइटी में किसी बुरी शक्ति का साया है जो मोहनलाल के घर में डेरा डाल चुकी है। चाचा जी ये बुरी शक्ति, बुरा साया, भूत प्रेत, ये सब अंधविश्वास है। आप भी किन बातों में यकीन कर रहे हैं? ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ चाचा जी। अरे कल रात को मैंने जो देखा वो तूने देखा होता ना तो तू अभी ऐसा नहीं बोलता। पर चाचा जी वो मोमबत्ती, वो रोशनी, वो साड़ी, वो साया, वो सब बहुत डरावना था। मैं तो चाचा जी बहुत डरे हुए हैं, उनका डर भगाने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। चाचा जी आपको पूरा यकीन है कि आपके लौंग और कपूर के इस लोबान के धुएं को करने से और ये धतूरे के पौधे से बुरी शक्तियां दूर भाग जाती है? हाँ। तो मेरे पास एक आइडिया है। क्या बोला? चाचा जी देखिए क्या है कि जो बुरी शक्तियां हैं वो तो मोहनलाल के घर में है ना। हाँ। तो हम एक काम करते हैं ना, हम ये जो लौंग और कपूर का लोबान है ये और ये धतूरे का पौधा ये लेके जाते हैं और मोहनलाल मटका किंग के फ्लैट के आगे रख देते हैं। बुरी शक्तियां वहां से भाग जाएंगी। वाह वाह बेटा साहब, बहुत बढ़िया आइडिया है। ऐसे ही करते। हाँ, ये अच्छा आइडिया है। जाओ जाओ जाओ, तुम लोग जल्दी जाओ जाओ। नहीं हम दोनों ही नहीं जाएंगे चाचा जी, आप भी साथ चलेंगे। मैं नहीं आऊंगा। चाचा जी कैसी बातें कर रहे हैं आप? चाचा जी देखिए आप चलिए, मैं आपके साथ हूं ना, कुछ नहीं होगा चाचा जी। हाँ चलिए। देख मैं तू जिद मत कर, मैं नहीं आऊंगा। देखिए चाचा जी जिद आप कर रहे हैं, माफ कीजिएगा जिद आप कर रहे हैं। अगर आप नहीं चलेंगे तो मैं भी नहीं जाऊंगा। फिर रहे वो बुरी शक्ति मोहनलाल के घर में। देख मैं तू समझने की कोशिश कर, मुझे डर लग रहा है। अरे चाचा जी आपको क्यों डर लग रहा है? आपको तो डरना ही नहीं चाहिए। अरे आपके पास ये धतूरे का पौधा है, आप ही ने तो बताया, और हमारे पास ये लौंग और कपूर का लोबान है चाचा जी। तो डरना तो उन बुरी शक्तियों को चाहिए, हम क्यों डरे? चलिए चाचा जी चलिए। चल चलिए एक मिनट। हाँ हेलो। अरे भाई शर्मा वो फाइल बॉस के कैबिन में ही रखी हुई, जाके देखो तो सही यार। हाँ बॉस के कैबिन में ही है। हाँ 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 ओके। क्या हुआ? अरे कुछ नहीं चाचा जी, ऑफिस वाले खून पी रहे थे मेरा। मुझे तो लगता है ये जो कपूर और लौंग का आपका लोबान है ना, ये और ये धतूरे का पौधा, ये मुझे मेरे ऑफिस के बाहर भी रख देना चाहिए। क्यों? अरे मेरा बॉस कोई भूत प्रेत से कम है क्या? चाचा जी व्यंग्य कर रहा हूँ भाई। चलो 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 हाँ, चलो ये मुझे दे चलिए। आगे चलना। बिल्कुल मत डरिए, ये रख देंगे, कुछ नहीं होगा। आइए आइए चलिए चाचा जी, कुछ नहीं होगा। चलिए डरिए मत, आइए आइए। अरे आइए चाचा जी। आओ अब्दुल आओ, आइए। मैं तो डर लग रहा है। नहीं अरे पूछ नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ, मुझे डर लग रहा है। डरने की क्या बात है चाचा जी, मैं आपके साथ हूं ना। और आपने खुद कहा ये धतूरे का पौधा और ये लोबान रख देंगे तो फिर बुरी शक्तियां भाग जाएंगी। आइए चलिए चलिए चलिए। क्या हुआ? चाचा जी डरिए मत, ये मेरे फोन का रिंगटोन है। अरे ऐसा डरावना रिंगटोन लगता है कोई? सॉरी चेंज करवा लेना बाद में हमें। हेलो अभी? हाँ ठीक है। क्या हुआ भाई? उस सामान की डिलीवरी आई दुकान पे, मुझे अभी के अभी जाना पड़ेगा। हाँ तो ठीक है तुम जाओ, मैं हूँ चाचा जी के साथ। ठीक ये ले।
समझ गया है। मुझे दे, मुझे दे। हाँ, लीजिए लीजिए। आइए चाचा जी, डरिए मत, मैं हूँ आपके साथ। आइए आइए आइए। कुछ नहीं होगा चाचा जी, आइए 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 आइए। चाचा जी कुछ अरे कोई बला है ही नहीं चाचा जी। आइए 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 चाचा जी, आइए। अरे डरिए मत चाचा जी, मैं हूं ना। और अब डरने की क्या जरूरत है, हमारे पास धतूरे का पौधा है, ये लोबान है चाचा जी, रख देते हैं अभी, कुछ नहीं होगा। आइए आइए चाचा जी। ये लाइट भी चालू बंद हो रही है। तो इसमें डरने की क्या बात है चाचा जी, बारिश का मौसम है, कनेक्शन लूज हो गया होगा इसलिए फ्लिकर कर रही है। ये देखिए मैं रखता हूँ पौधा, अभी कुछ नहीं होगा। आइए आइए आइए। ये देखिए, बिल्कुल मत डरिए, आप भी रख दीजिए। आइए आइए आइए। अरे फोन है चाचा जी, मेरा फोन है, ये ऑफिस वाले। हेलो, हाँ हाँ। अरे यार शर्मा, बोला ना फाइल मैंने रख दी है। अरे कैबिन में मतलब टेबल पे भाई, ढूंढो तो सही जरा। हाँ, लाल रंग की फाइल है, उसमें सारे पेपर्स हैं। मैं तुम्हें बाद में फोन करता हूँ। चाचा जी, चाचा जी क्या हुआ चाचा जी? चाचा जी क्या हुआ? क्या? पायल भी रख रही है लोबान के साथ ही? अंदर कैसे रख सकते हैं चाचा जी, ताला लगा हुआ है। अंदर से पायल की आवाज आ रही है। पायल की आवाज आ रही है? क्या बात कर रहे हैं चाचा जी? ये औरत गाना गा रही है। चाचा जी कैसी बातें कर रहे हैं, औरत गाना गा रही है? मैं भी तो यही था, यही खड़ा हूँ, कोई औरत गाना नहीं गा रही है। महसूस मुझे लग रहा है ये वही औरत है जिसका साया कल रात को मुझे दिखा था। कैसी बातें कर रहे हैं चाचा जी, यहाँ कोई नहीं है, बाहर ताला लगा हुआ है, कोई आवाज आ ही नहीं सकती, मैं यही खड़ा हूँ चाचा जी। अरे मेरे सुन। हाँ, मैं सुनता हूँ। हाँ हाँ सुना, कुछ भी नहीं, अंदर कोई आवाज नहीं आ रही है चाचा जी। हाँ अरे ऐसा कैसे हो सकता है? चाचा जी कुछ भी नहीं है, आपका वहम है, अंदर कुछ भी नहीं है, कोई आवाज नहीं आ रही है। महसूस तू झूठ बोल रहा है, झूठ क्यों बोल रहा है? अरे मैं झूठ क्यों बोलूंगा चाचा जी, मैंने बहुत ध्यान से कान लगा के सुना है, कोई आवाज नहीं आ रही है। अरे चाचा जी, अरे चूहा था। चाचा जी चाचा जी काय झालं? अरे मेहता साहब क्या हो गया? क्यों है मेहता साहब? फिर से कुछ देख लिया चाचा जी ने? अरे पता नहीं, चाचा जी बहुत घबरा गए हैं, मैं उन्हें संभालता हूँ, आप लोग आइए। अरे कल से चाचा जी की पिन वहीं अटकी हुई है, लगता है आज फिर कुछ देख लिया। कल से सोनिया आ जाओ। चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी, कहाँ गए? चाचा जी, यहाँ क्यों बैठे हैं चाचा जी? चाचा जी, चाचा आइए, मैं हूँ, आइए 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 चाचा जी, मैं हूँ, डरिए मत, डरिए मत चाचा जी, बिल्कुल मत डरिए, मैं हूँ चाचा जी, आप बिल्कुल मत डरिए, मैं हूँ ना। आइए आइए
कुछ भी नहीं है चाचा जी, कुछ भी नहीं। चाचा जी क्यों गए वहां पे? लेकिन वो अकेले हो रहे हैं, समझ में आ रही है बार-बार। फिर भी क्या हुआ, कुछ बोलो तो सही। भाभी वो चाचा जी शायद कुछ देख लिया इसलिए डर गए। क्या हुआ? चाचा जी जल्दी से। चाचा जी आप मेरी बात सुनिए, कुछ भी नहीं है। अरे मुझे और कुछ नहीं सुनना है, जो नहीं सुनना था वो सुन लिया। चाचा जी मैं भी वहीं था, मैंने कान लगाए लेकिन कुछ सुनाई नहीं दिया मुझे। अरे सलाद खा खा के तेरे कान खराब हो गए। देखिए चाचा जी मेरे कान बिल्कुल ठीक हैं। तो मैं भी कोई बेड़ा नहीं हूँ। चाचा जी, चाचा जी, क्या हो गया? क्या हुआ? आपने फिर से वो मोहनलाल के घर में भूत देखा? नहीं, आज सुना। भूत सुना? क्या सुना चाचा जी? छम, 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 छम। अंदर कोई गरम तेल में भजिया तल रहा था। ओ पिड़ो, और तू भी कमाल कर रहा है यार। और गरम तेल में जब भजिया तलते हैं तो छम छम आवाज नहीं होती, वो आवाज ऐसे होती है। नहीं सोड़ी, वो तो तलते वक्त आती है। हाँ, जब हम लोग ऐसे भजिया गरम तेल में डालते हैं ना, उस वक्त छम ऐसी आवाज आती है। मतलब ऐसे निकाल के ऐसे गरम तेल में डाल दिया ना, ऐसे छम, छम, ऐसे छम। ये मास्टर, यहाँ डर के मारे मेरी जान निकल रही है और तुम लोग भजिया चल रहे हो। सॉरी सॉरी, गिर जाएंगे। क्या कर रहे हो यार? भिड़े छोड़ी, क्या टेंशन चल रहा है? सॉरी सॉरी चाचा जी, सॉरी। सॉरी सॉरी सॉरी। अंदाजा था। तारक, आप बताइए ना वहाँ क्या हुआ? चाचा जी ने क्या सुना? हाँ बताता हूँ। देखिए क्या हुआ कि चाचा जी के साथ मैं और अब्दुल गए, वो जो मोहनलाल का फ्लैट जो बंद पड़ा है वहाँ पे वो अपना लौंग और कपूर का लोबान और वो धतूरे का पौधा रखने के लिए। अच्छा, क्या है मेहता साहब, आप भी ये सब अंधश्रद्धा में मानते हैं? वेरी बैड। यार मैं चाचा जी के साथ गया था, चाचा जी ने कहा कि ये रखने से वहाँ बुरी शक्तियाँ जो भी है दूर हो जाएंगी, इसलिए मैं चाचा जी के साथ गया। मैं तो सब पानी पची सूट है हूँ। आगे जैसे वहां पहुंचे चाचा जी को अंदर से कुछ आवाज आने लगी। चाचा जी फिर क्या हुआ? कहीं दीप जले, कहीं दिल। एक औरत ये गाना गा रही थी। औरत गाना गा रही थी। मेहता साहब, आप तो वहीं पर थे ना, आपने सुनी है आवाज? छम छम छम। अभी अभी चाचा जी ने मोहनलाल मटका किंग के घर में ऐसी ही पायल की छम छम सुनी और एक डरावना गीत भी सुना। भाई मेरा तो फोन आ गया, मैं फोन पे था, वापस जाके मैंने सुनने की कोशिश की, मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया। मैं बड़ा कंफ्यूज हूँ। आपने सुना क्या? सचमुच वहाँ कुछ है या मुझे तो लगता है चाचा जी का भ्रम है, उनका कोई वहम है? अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि मोहनलाल मटका किंग के घर में आखिर क्या है? कोई रहस्य है, कोई भेद है, कोई राज है या सचमुच कुछ वहम है? ये तो कैसे पता चलेगा, लेकिन सब कुछ कर लेने के बाद, एक वहां पे धतूरे का पौधा रखने के बाद, एक धूप रखने के बाद भी चाचा जी का डर बरकरार है। अब क्या होगा आगे और क्या है उसके भीतर, ये जानने के लिए आपको देखना होगा तारक मेहता का उल्टा चश्मा। देखते रहिए, हंसते रहिए। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.